कैसा लगे कि जब कोई माँ अपने छोटे बच्चे को लेकर जाए कि वो बीमार है और उसे दवाई चाहिए, और जो खांसी की दवाई उसे दी जाए या जिस खांसी की दवाई को वो दुकान से खरीदे, उसके अंदर दवाई ना होकर जहर मिला हो, एक ऐसा केमिकल हो जिस केमिकल का इस्तेमाल पेंट बनाने में, इंक बनाने में या ब्रेक ऑयल बनाने में किया जाता हो, तो उससे उस बच्चे को आराम तो नहीं मिलेगा लेकिन उसकी मौत ज़रूर हो सकती है। और ऐसा ही हुआ छिंदवाड़ा में, मध्य प्रदेश में और राजस्थान में, जहां पर कुछ बच्चों की मौत हो गई है, 10-12 बच्चों की मध्य प्रदेश में और 2 बच्चों की राजस्थान में।